ये देखिए जिस रास्ते पर हम लोग घूर रहे थे, एक बाबा जा रहे हैं। कितना पानी भरा हुआ है। इस पानी को देखकर आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस पानी के नीचे जिस फर्श पर हम लोग घूरते थे, उस फर्श पर कादो और तरह तरह की चीज़ें से ये फर्श भर चुका होगा। और पानी सूखने के बाद भी अगर सूख भी जाता है तो इस पर बहुत से काद भरे रहेंगे। देखिए पूरा आगे ये शमशान घाट का रास्ता ही है। इधर ही पूरा शमशान घाट डूबा हुआ है और पानी का बहाव बहुत तेज़ी से है।